नोहा गाड़ी है और इसको जब हम ये देखें गाड़ी स्टार्ट है और इसमें रेडी पोजीशन पे ये लाइट आ रही है, ठीक है। ये गाड़ी में लाइट आ रही है। तो जब हमने इसमें स्कैनर लगाया, ठीक है, ये हमने स्कैनर लगाया इसमें, तो इसमें जो कोड आ रहा है वो हाइब्रिड कंट्रोल में कोड आ रहा है एक, ठीक है। वो कौन सा आ रहा है? हाइब्रिड बैटरी पैक कूलिंग फ़ैन 1 का कंट्रोल आ रहा है, इसका कोड आ रहा है, ठीक है, एक ही कोड। तो इसका ये कहाँ पे लगा होता है ये आज आपको बताएंगे। आपने क्या करना है, इसकी जो खाली साइड पे ये सीट होती है ये वाली, ठीक है, इसको खोलें और इसका ये ब्लोअर होता है, ये ब्लोअर का कोड है। इसको जब चेंज करेंगे तो ये लाइट भी चली जाएगी मीटर से, ये वाली जो लाइट आ रही है ये भी चली जाएगी और गाड़ी में ये फॉल्ट यहाँ पे भी शो नहीं होगा। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो भाई लाइक जरूर करना, चैनल सब्सक्राइब करना।